बस वीवो Y22 का मॉडल है। इसमें प्रॉब्लम है कि इसमें साउंड नहीं आ रहा है, जो स्पीकर का वो साउंड होता है वो नहीं आ रहा है। ये देखिए, तो ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होता है इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो पहले तो एक बात बता देता हूँ, इसका जो साउंड है डायरेक्ट निकल कर यहाँ तक आता है, यहाँ से आने के बाद डायरेक्ट स्पीकर में आता है। तो मैंने चेक किया कि ये जो ब्लैक कलर का रहते हैं, एक तरफ विजन आ रहा है और एक तरफ नहीं आ रहा है, और एक का इसमें दोनों तरफ आ रहा है। तो इसको हम शॉर्ट करके देखेंगे। ये जो ब्लैक कलर का रेस्टोरेंट था इसमें इस तरफ नहीं आ रहा था, तो मैंने इसको आपस में नंबर कर देना है। अब इसको रिमूव करके भी